हेलो गाइस। तो हम आज अनबॉक्सिंग करने वाले हैं सोप बाल चारकोल। देखिए, ये ऑफ़र में लिया गया है डिस्काउंट के हिसाब से 50 रुपये। 50 रुपये में ऑफ़र में। तो चलो अनबॉक्स करते हैं, इसके अंदर क्या है देखते हैं। तो हमारे पास है ये द मैन कंपनी का चारकोल सोप बार। ये साबुन है और कुछ नहीं है। देखते हैं क्या है इसमें। ये देखिए, बढ़िया तरह से पैकिंग हुआ है। इसके अंदर ये तो और कुछ नहीं है। ये रैपर भी दिया गया है और ये रहा हमारा सोप बार। ये साबुन है। चलो इसको भी निकाल कर देखते हैं। निकल जा, निकल जा, निकल जा, निकल गया। द मैन कंपनी का साबुन चारकोल। कैसा लगा? बस।